नारी के विभिन्न रूप हैं। वो जहाँ माँ है वहीं बेटी भी है, जहाँ बहन है वहीं जीवन संगिनी भी। मगर जब उसकी अवहेलना की जाती है तब वो दुर्गा और काली का रूप धारण करने से भी पीछे नहीं हटती। महिलाओं को उनकी सुरक्षा के लिए जागरूक करने और उनमें आत्मविश्वास जगाने के मकसद से गर्जना की शुरुआत की गई थी। गर्जना से ही रेल गर्जना का सृजन हुआ। आज छत्तीसगढ़ के अलावा दूसरे राज्यों में भी इस प्रयास को सराहा जा रहा है। 14 से 20 मई तक रायपुर रेलवे स्टेशन में आयोजित इस रेल गर्जना से काफ़ी यात्रियों ने भी जुड़ाव महसूस किया, खासकर वे महिलाएं जो अकेले सफ़र करती हैं। रेल में सफ़र करने वाली महिलाओं के लिए जीआरपीएफ और मितान पुलिस टाइम्स के संयुक्त तत्वाधान में रेल गर्जना का आयोजन किया गया था। रायपुर रेलवे स्टेशन में 7 दिनों तक चली इस रेल गर्जना में सेल्फ डिफेंस इंस्ट्रक्टर हर्षा साहू ने महिलाओं को सुरक्षा संबंधी जरूरी जानकारियां दी। साथ ही ट्रेन में अकेले सफर करने वाली महिलाओं के लिए आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। रेल गर्जना के पूरे आयोजन में अपना योगदान देने के लिए पुलिस, जीआरपीएफ की टीम और सेल्फ डिफेंस की टीम के सभी मेंबर्स का सम्मान भी किया गया। समापन के मौके पर पूर्व डीजीपी राजीव श्रीवास्तव, पुलिस अधीक्षक मिलना कुर्रे, मितान पुलिस टाइम्स के संपादक के शर्मा, मोहम्मद सिराज, सेल्फ डिफेंस एक्सपर्ट हर्षा साहू और उनकी पूरी टीम मौजूद रहे। आज समापन के मौके पर पूर्व डीजीपी राजीव श्रीवास्तव ने कहा कि रायपुर रेलवे स्टेशन की इस पहल को अब दूसरे राज्य भी अपनाने जा रहे हैं। इसी कड़ी में मध्य प्रदेश और राजस्थान की रेलवे पुलिस रायपुर की तर्ज पर रेल गर्जना नाम से ही इस पहल की शुरुआत करेंगे। रेल गर्जना जो छत्तीसगढ़ रेल पुलिस और राष्ट्रीय पत्रिका मितान पुलिस टाइम का एक संयुक्त उपक्रम 7 दिवसीय क्रियाशील रहा, जिसमें चलती हुई रेलगाड़ी के महिला यात्रियों को आत्मरक्षा की दिशा में प्रशिक्षित करने का प्रयास इन लोगों के द्वारा किया गया। वो प्रयास निश्चित तौर पर सफल रहा, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के आप सभी साथी जानते हैं कि आप लोगों ने ये कवरेज जो छत्तीसगढ़ से प्राप्त किया वो पूरे देश में विस्तारित हुआ है। और इसका प्रतिफल ये हुआ है कि इस क्षेत्र से गुजरने वाली जितनी महिला रेल यात्री हैं उन लोगों ने स्वयं व्यक्तिगत तौर पर अपने सभी संगी साथियों को, पारिवारिक रिश्तेदारों को, मित्रों को इस प्रकार की योजना के क्रियान्वयन की जानकारी दी, जिसके चलते न केवल सामान्य नागरिकों में, सामान्य महिलाओं में, बल्कि मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और झारखंड क्षेत्र की भी बहुत सारे पुलिस संस्थाओं ने, पुलिस जिलों ने, रेलवे पुलिस ने किसी न किसी माध्यम से संपर्क किया है और रेल गर्जना शब्द से भी वे प्रभावित हुए हैं, जिसमें कि महिलाओं में आत्मशक्ति का, मानसिक और शारीरिक आत्मबल का एक नया संचार होते उन्हें दिख रहा है। तो हमें पूरा विश्वास है कि जिस प्रकार के संपर्क मितान पुलिस टाइम्स और रेलवे पुलिस छत्तीसगढ़ से बाहरी राज्यों की पुलिस के द्वारा किया जा रहा है, वह योजना छत्तीसगढ़ से प्रारंभ होकर पूरे देश में विस्तारित होगी और एक सकारात्मक संदेश छत्तीसगढ़ रेलवे पुलिस के माध्यम से पूरे देश में महिलाओं के बीच में ये फैलेगा कि आप सर्वशक्तिमान हैं, नारी शक्ति में किसी से कम नहीं है, सिर्फ समय आने पर उसे जागृत करने की आवश्यकता है। जो उपक्रम महिला पुलिस अधीक्षक रेलवे मिलेना कुर्रे ने, इनकी चीफ कोच कराटे की अंतर्राष्ट्रीय ख्याति हमारी छत्तीसगढ़ की हर्षा साहू ने और मितान पुलिस टाइम की टीम्स के डॉक्टर के अग्रवाल और सिराज मोहम्मद ने कर दिखाया है। मैं पूरी उम्मीद के साथ उनकी इस योजना को पूरे देश में सभी और महिलाओं की सुरक्षा की दिशा में सफल हो, शुभकामनाएं देता हूँ। पुलिस अधीक्षक मिलना कुर्रे ने इस प्रशिक्षण की उपयोगिता पर बल देते हुए बताया कि जो महिलाएं ट्रेन में सफर करती हैं उन्हें उनके पर्स, बैग की मदद से सेल्फ डिफेंस की तकनीकों के बारे बताया गया और आगे भी इस तरह के आयोजन किए जाने की बात कही। ये रेल गर्जना की जो मुहिम है ये हमने 14 मई से 19 मई तक का एक ड्राइव रखा था, जिसमें हम जो महिला यात्री हैं रेलवे में सफ़र करती हैं, चाहे वो बच्चियां हों जो कॉलेज जाती हैं या नर्सिंग कॉलेज जाती हैं और कहीं प्रशिक्षण के लिए जाती हैं, पढ़ाई करने जाती हैं, उनको सेल्फ डिफेंस और
अपनी रक्षा खुद कैसे करें, किस तरह से छोटे छोटे सामान जो वो पर्स में कैरी करती हैं, क्लिप है, पेन है या पर्स है, दुपट्टा है, इसके माध्यम से अपनी और अपने सामान की रक्षा किस तरह से करें, इनकी टेक्निक सिखाई गई हैं। और ये जितना रिस्पांस इसको मिला है, जिस तरह से महिलाओं का सपोर्ट मिला है, रिस्पांस मिला है, मुझे पूरा विश्वास है कि ये मुहिम बहुत सफल रही है और आगे भी हम इसको जारी रखेंगे। रेल गर्जना के शीर्षक के जनक मैदान पुलिस टाइम्स के संपादक के शर्मा ने बताया कि किस तरह इसकी उत्पत्ति हुई और आज ये किस मुकाम पर जा पहुंचा है। ये तो एक तरह से ये कहना चाहिए कि अचानक जैसे कोई चीज़ आ जाती है, जैसे किसी ने कहलवाया, इस तरह की बात है। हम लोग इसमें बैठे हुए थे मैदान पुलिस टाइम्स के ऑफिस में, और वहाँ कुछ चर्चा चल रही थी, कुछ नामों पे विचार हो रहा था। तो वहाँ बात करते करते ये लगा कि जो हमारा सब्जेक्ट है, जिस पे हमको काम करना है, उसको पूरी पोटेंसी के साथ कैसे हम उसको एक्सपोज कैसे करें। तो ये शब्द कुछ ऐसा लगा कि इस शब्द में शायद हमारे कहने लायक सारी बातें एक ही शब्द में आ रही हैं। तो मैंने ये शब्द सुझाया था और वो राजू श्रीवास्तव सर को पसंद आया बहुत, और वहाँ और भी लोग बैठे थे, उन्होंने भी कहा कि ये बढ़िया है। तो उसमें शायद लोगों के द्वारा भी बाद में बहुत पसंद किया गया, तो ऐसे ये शब्द आया है। इस पूरे आयोजन में अंतर्राष्ट्रीय कराटे ट्रेनर और सेल्फ डिफेंस एक्सपर्ट हर्षा साहू और उनकी पूरी सेल्फ डिफेंस की टीम ने सतत अपना योगदान दिया। उन्होंने बताया कि किस तरह चुनौतियों को दूर करते हुए यात्रियों ने भी इस पहल की सराहना की और उनके द्वारा दी जा रही जानकारी का दिल खोलकर स्वागत किया। देखिए, चुनौती का काम तो रहा, क्योंकि ये रेलवे पुलिस की तरफ से जब हम जा रहे थे ट्रेन में कर पाना, क्योंकि स्पेस वहाँ पे कम होता है, कर पाना थोड़ा मुश्किल था, पर हमने कोशिश की। और हमारी कोशिश के साथ जो महिला यात्री थी और जो पुरुष यात्री थे, इवन उन्होंने भी हमारा बहुत साथ दिया। उनको बहुत मज़ा आया और उनको लगा कि ये बहुत ही कारगर साबित हो रहा है, क्योंकि हमको खुद नहीं पता था कि हम अगर पर्स सीधा पकड़ते हैं और चैन पीछे होता है तो ये हमारी लापरवाही होती है। हम जब पर्स पकड़ें तो हमारा पर्स का जो चैन होता है वो सामने होना चाहिए, या पर्स को हम कैसे पकड़ें, और पर्स अगर कोई छीन के जा रहा है या हमारा वॉलेट कोई छीन के जा रहा है तो उसको हम कैसे बचाएं, ये भी एक सावधानी हमने उनको बताई। कोई हमारा हाथ पकड़ लेता है, कोई बाल पकड़ता है, या जब हम ट्रेन में ऊपर लोकल ट्रेन में ऐसे हाथ करके खड़े होते हैं, उसका फ़ायदा जब आपराधिक प्रवृत्ति के लोग उठाते हैं, उस वक्त पे हमें क्या करना चाहिए, ये हमारी सेल्फ डिफेंस की टीम जीआरपी और मितान